एसी सर्विस मैकेनिक को आप बुला बुला कर हो गए हैं परेशान। अब लखनऊ वालों के लिए खुशखबरी। एयर कंडीशनर की समस्याओं से छुटकारा पाना हुआ आसान। पूरे लखनऊ में एसी से जुड़ी हर समस्या का एकमात्र सलूशन क्लाइमेट एसी सॉल्यूशन, जो आपको देती है एसी की सबसे अच्छी सर्विस, वो भी आपके अपने बजट में। एसी रिपेयरिंग की प्रॉब्लम हो या सर्विस की या फिर एसी लगाने की, अब सब काम होंगे आसान, वो भी सुपर फास्ट सर्विस के साथ। हमारी प्रोफेशनल टीम करेगी इन सभी प्रॉब्लम्स का दी एंड। हमारी कंपनी आपको देती है बहुत तरह की सर्विसेज, जैसे कसट एसी, डक्ट एसी, एचवी एसी, टावर एसी, एसी ड्राई सर्विस, एसी फुल वाटर सर्विस, इलेक्ट्रिकल स्पेयर्स, स्प्लिट एसी इंस्टॉलेशन, विंडो एसी इंस्टॉलेशन, स्प्लिट एसी डिसमेंटलिंग, विंडो एसी डिसमेंटलिंग, एसी स्टैंड विद फिक्सिंग, एसी चॉपर पाइप एक्सटेंशन, एसी गैस चार्जिंग, एसी गैस लीक वेल्डिंग वर्क, एसी आउटडोर स्टार्टिंग कैपेसिटर, एसी आउटडोर कॉइल चेंज। तो देर किस बात की, आज ही हमारी कंपनी को मिलाए कॉल और उठाए एसी की ठंडी हवा का लुत्फ। क्लाइमेट एसी सॉल्यूशन, बोले तो एसी का डॉक्टर।